एक बार एक बच्चा बागीचे में फूल अच्छा, तुम्हारे इधर 20-25 साल के आदमी को बच्चा कहते हैं, फिर तो 1-2 साल के बच्चे को बूढ़ा कहते होंगे। वीडियो के साथ साथ इन लोगों के दिमाग का भी लॉजिक खत्म होता जा रहा है। टोपा होगा एकदम। वहाँ से भगा देता है। लेकिन जब तीसरे दिन बच्चा बागीचे में फूल तोड़ने के लिए आता है तो वो देखता है, अरे वाह, माली तो सो रहा है। मुझे भी हमारे घर के लिए ऐसे ही माली चाहिए जो खड़े खड़े सो जाता हो, क्योंकि चेयर का खर्चा तो बचेगा। नहीं, वो फूल तोड़ने लगता है, वो वहाँ से घबरा कर भाग जाता है क्योंकि माली ने इस बार फूलों पर मधुमक्खियाँ छोड़ दी थी। अबे मधुमक्खी तो तेरे रिश्तेदार लग रही है जो तेरे हाथ में आ गई। और बेटा उससे ज्यादा मजे मत मार, उसकी एक पप्पी पता नहीं क्या क्या सुझा देगी।